अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद वकास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। काफ़ी दिन पहले मैंने आप लोगों से अपनी बकरियों की वीडियो शेयर की थी और फिर कुछ टाइम नहीं मिला, तो मैं आप लोगों के साथ इनकी वीडियो शेयर नहीं कर सका हूं। तो आज जो है मैं आप लोगों को इनकी इंफॉर्मेशन दूंगा कि मेरे पास कितनी बकरियां हैं और इनकी प्रोग्रेस क्या है। ये जो सामने देख रहे हैं आप, ये वाइट, ये राजनपुरी में है। एक गुलाबी नस्ल होती है एक, और एक दूसरी राजनपुरी होती हैं। तो ये जो है ना गुलाबी नहीं है, तो ये मैंने अभी परचेज़ की है। और ये दूसरी बकरी है टेडी, ये जो आम जो हमारे पास देसी बकरियां होती हैं। और ये इसकी जो है ना बच्चा है इसका, ये फीमेल है, ठीक है। और उसके बाद ये मेरे पास जो बड़ी बकरी है माशाल्लाह, इसने लास्ट टाइम मैंने आप लोगों को बताया था कि इसके जो है ना वो 4 बच्चे थे जो कि ज़ाये हो गए थे। तो माशाल्लाह ये रिकवर हो गई है दोबारा। अभी जो है ना ये दोबारा मेटिंग के लिए तैयार नहीं है, तो इंशाल्लाह ये जैसे ही मेटिंग के लिए तैयार होगी आप लोगों से फिर इसको शेयर करूँगा इसकी इन्फॉर्मेशन। और ये दूसरी बकरी, एक मेरे पास बकरी थी इस बड़ी बकरी के साथ, तो उसका कोई प्रेगनेंसी का मसला आ रहा, तो फिर मैंने वो चेंज करके ये दोबारा ये ले ली थी माशाल्लाह से। अब इसने एक बच्चा भी दिया हुआ है एक। और ये वाइट जो मैंने एक पेयर लिया था वाइट का, एक बकरी जो है ना वो भेज दी थी मैंने, तो इसके भी माशाल्लाह 2 बच्चे हैं। और ये ब्रीडर आप देख लें, ये माशाल्लाह अभी तैयार कर रहे हैं इसको। फ़िलहाल ये बच्चा है, तो माशाल्लाह बहुत अच्छा है और नस्ली भी है। अभी इनको ना जंतर डाली हुई है। ये माशाल्लाह देख लें, ये इनके बच्चे हैं। ये जो 2 वाइट बच्चे देख रहे हैं आप, ये दोनों मेल हैं और ये इस वाइट बकरी के हैं, इस वाली के। ये भी आम देसी है। और इस ब्लैक का ये वाला, ये बच्चा जो है ये भी मेल है, बकरा है, तो ये ब्लैक वाली का है। और ये माशाल्लाह हमारे पास गायें हैं, ये देख लें आप, माशाल्लाह प्रेग्नेंट है ये भी। और कुछ दिन तक जो है ना ये, और उसके बाद हमारे पास ये दूसरी गाय हैं, ये माशाल्लाह आप देख सकते हैं। ये दूध वाली गाय हैं। तो ये मेरे पास बकरियां और जानवर हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।